एक बार की बात है, एक तोता और एक बिल्ली साथ में चाय पी रहे थे। तोता बोला, तुम्हें पता है मैं बोल सकता हूँ। बिल्ली बोली, तो क्या हुआ, मैं दूध पी सकती हूँ। तोता बोला, पर मैं उड़ भी सकता हूँ। बिल्ली मुस्कुराई, और मैं तुम्हें पकड़ भी सकती हूँ। तोता डर गया और बोला, चलो फिर दोस्ती में उड़ते हैं, झगड़ा नहीं करते। बिल्ली बोली, सही कहा, वरना चाय ठंडी हो जाएगी। सीख, कभी कभी मजाक भी शांति से खत्म करना अच्छा होता है।